भाई ये एंटॉक है हमारे पास, ये आई है। इसकी वायरिंग देखो चूहे ने क्या हालत कर दिया भाई, सारी वायरिंग खदर दी चूहों ने इसकी सारी। भाई चूहों से बचने के लिए एक उपाय बताता हूँ मैं। फिनाइल की गोली आती है और कुबेर, आप उसमें मिला के भाई रख दो गाड़ी के अंदर जहाँ चूहे ज़्यादा तार काटते हैं। भाई गारंटी के साथ कह रहा हूँ, एक तार नहीं कतर सकता तुम्हारी गाड़ी का। अगर चूहे से भाई वायरिंग बचानी है तो जो मैं उपाय बता रहा हूँ, एक फिनाइल की गोली और कुबेर, खाने वाली जो कुबेर खाते हैं, उसको मिला के भाई गाड़ी में रख दो।